छींक मारने वाला ड्रैगन। एक रंगीन वादी में एक बहुत ही अजीब ड्रैगन रहता था। इसका नाम था चिंकू ड्रैगन। चिंकू दूसरे ड्रैगनों की तरह आग नहीं अलिफागलता था, बल्कि जब भी इसे छींक आती तो उसकी नाक से जादू निकलता था। छींक यलिफुचे वो और फौरन कुछ न कुछ अजीब हो जाता। एक दिन जंगल में एक नन्ही खरगोशी गाड़ा रो रही थी। चिंकू ने पूछा, तुम क्यों रो रही हो? खरगोशी बोली, मेरी गाजर खो गई है। चिंकू को अचानक छींक आई। यलिफुचे वो अचानक जमीन से गाजरों का छोटा सा पहाड़ निकल आया। खरगोशी हैरान रह गई और खुशी से नाचने लगी। इसी वक्त बंदर, तोता और हिरन भी आ गए। बंदर बोला, चिंकू हमें भी जादू दिखाओ। चिंकू को फिर छींक आई। यलिफुचे वो इस बार दरख्तों पर रंग बरंगे गुब्बारे लग गए। सब जानवर खुशी से हंसने लगे। चिंकू भी हंसा और बोला, शायद मेरी छींक ही मेरी ताकत है। इस दिन के बाद जंगल में जब भी कोई उदास होता सब कहते, चिंकू को बुलाओ, शायद इसे छींक आ जाए, और जंगल हमेशा हंसता रहता। सबक: हर किसी में कोई ना कोई खास सलाहियत होती है।